हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जॉन। तो गाइस आज हम बात करेंगे पोको X6 नियो के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आ रही, जैसे कि आपके फ़ोन में आपको साउंड शो नहीं कर रहा है, साउंड सुनाई नहीं देता जब भी आपको कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह शो करता है, तो आप कैसे ही प्रॉब्लम्स को ठीक करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड नीचे में आप साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाइएगा। तो यहाँ से आप रिंगटोन्स एंड अलार्म टोन को यहाँ से सिलेक्ट कर दीजिएगा, सिलेक्ट करके सेट कर दीजिएगा। एंड उसके बाद यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से आप इंक्रीज़ कर दीजिएगा गाइस, बढ़ा दीजिएगा। एंड यहाँ से आप चेक कर लीजिएगा कि आपके फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो यहाँ से आप अपने फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा दीजिएगा। एंड नीचे में आपको वाइब्रेट फॉर कॉल्स का ऑप्शन दिया जाता है, तो आप इसे भी ऑन कर दीजिएगा। तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। तो गाइस ये आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।